हेलो गाइस, आपका आरके हेल्प सर्विस में स्वागत है। आप लोग को पिछले पार्ट में दिखाया था मशीन की आवाज़ किस तरीके से बंद की जाती है। तो गाइस उसके बाद हमने ये नेक्स्ट पार्ट लेकर आए हैं आपके लिए। तो गाइस ये देखिए सिलाई आपकी बिल्कुल बढ़िया आ रही है। तो गाइस ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें कि अगली वीडियो हम किस टॉपिक के ऊपर बनाएँ। तो जो भी आपकी मशीन के अंदर प्रॉब्लम है आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें, अगली वीडियो हम उसी के ऊपर बनाएंगे। गाइस अगर आप हमारे ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। गाइस आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आगे शेयर करें।